These are two poems translated from Hindi into English. One is written during these Corona times, and the other when I visited Auschwitz some years ago. The first one. No, we won't be able to write our time. This is stilled and deserted time, where even birds and beasts are silent, where the daily noises have been replaced by mere echoes, where prayers, calls, cries have alike dissolved in silence, where friendships lie unexpressed, where silence is spread over everything like time. How do we write such time? Don't know whether this is our time or whether we have been forced to enter another time. This time is so even that on it we see no wrinkles, folds, or holes, and we hardly find a passage to flee. No, we won't be able to write our time. This time is moving so slow that all clocks seem determined to go slow. The wind is cold before its season. The spring has just come, and flowers blossom as if to laugh at our evil times, and squirrels race irritatingly fast and climb trees or pillars. Pigeons have suddenly grown less in number, as if they too have set on their sad trips back to their village homes like the migrant workers. Even being in our home seems a solace. We are at least in our homes, if not in our times. Hope is lying in some corner, pressed down like a piece come off some waste that is sure to be swept off and thrown away tomorrow, if not today. No, we won't be able to write our time. This was written in April this year. And this one is a poem written, as I said, after visiting Auschwitz in Poland. It's a kind of a triptych. I'll read only the second one, if possible. If possible, I want to create a new alphabet of hope for my time. Where do I begin? A, from a newborn baby's cry in a 3-foot-high shed, or a bird waiting for its mother in the cavity of some tree in the snowy wilderness? T, from that young man presenting himself to die before anyone else at the concentration camp, or the lines that those awaiting death dug with their nails into the prison walls? N, I write from the cane and glasses and charkha that remain resolute in the face of terror, or the girl who lost everything but still was helping a bloodied old woman find her home. Now when the crown of injustice is glittering, when the statues of the cruelest faces have been moved from crossroads to museums, when hate spreads out across the earth like a carefully planned garden, when we are not in jail but still are prisoners of our own pettinesses. In reply to my grandson's lisp, what are we doing? I want to create a new alphabet of hope on the solid black slate of history in which all the world's children can write their words without hesitation or fear. ये तीन कविताएं हैं हिंदी में जिसमें मैं लिखता हूँ.
हम अपना समय लिख नहीं पाएंगे, हम अपना समय लिख नहीं पाएंगे। ठहरा हुआ निर्जन समय जिसमें पक्षी और चिड़ियाँ तक चुप हैं, इससे रोज़मर्रा की आवाज़ें नहीं सिर्फ गूंजें भर हैं, इसमें प्रार्थना पुकार और विलाप सब मौन में बिला गए हैं, इसमें संग साथ कहीं दुबका हुआ है, इसमें हर कुछ पर छिप्पी समय की तरह पसर गई है। ऐसे समय को हम कैसे लिख पाएंगे? पता नहीं ये हमारा समय है या हम किसी और समय में बलात आ गए हैं। इतना सपाट है ये समय कि इसमें कोई सलवटें परतें दरारें नज़र नहीं आती और इससे भागने की कोई पगडंडी तक नहीं सोचती। हम अपना समय लिख नहीं पाएंगे। ये समय धीरे चल रहा है, लगता है सब घड़ियों ने विलंबित होना ठान लिया है। बेमौसम हवा ठंडी है, यों वसंत है और कुछ फूल खिलखिला रहे हैं मानो हमारे कुसमय पर हंस रहे हों, और गिलहरियां तेज़ी से भागते हुए मुँह चढ़ाती पेड़ों या खंभों पर चढ़ रही हैं। अचानक कबूतर कुछ कम हो गए हैं, जैसे दिहाड़ी मजदूरों की तरह अपने घर गांव वापस जाने की दुखद यात्रा पर निकल गए हों। हमें इतना दिलासा भर है कि हम अपने समय में भले न हों, अपने घर में हैं। उम्मीद किसी कचरे के छूट गए हिस्से की तरह किसी कोने में दुबकी पड़ी है, जो आज नहीं तो कल गुहार कर फेंक दी जाएगी। हम अपना समय लिख नहीं पाएंगे। ये दूसरी कविता है जो पृथ्वी पर मंगल हो, ये भी अप्रैल में ही लिखी गई थी। सुबह की ठंडी हवा में अपनी असंख्य हरी रंगतों में चमक कांप रही हैं अनार, नींबू, नीम, सप्तपर्णी, शिरीष, बोगेनवेलिया, जवाकुसुम, सहजन की पत्तियां। धूप उनकी हरीतिमा पर निश्चल फिसल रही है। मैं सुनता हूं उनकी संवेद प्रार्थना, पृथ्वी का मंगल हो। एक हरा वृंदगान है विलंबित वसंत के उकसाए, जिसमें तरह तरह के नामहीन फूल सरों की तरह कोमल आघात कर रहे हैं। सब गा गुनगुना बजा रहे हैं स्वस्ति वाचन पृथ्वी के लिए। साइकिल पर एक लड़की लगातार चक्कर लगा रही है, खिड़कियां बालकनियां खुली हैं पर निर्जन एकांत नए नीरव नभ की तरह सब पर छाया हुआ है। पर धीरे धीरे, बहुत धीमे, बहुत धीरे एकांत भी गा रहा है पृथ्वी के लिए मंगल गान। घरों पर, दरवाज़ों पर कोई दस्तक नहीं देता, पड़ोस में कोई किसी को नहीं पुकारता। अथाह मौन में सिर्फ हवा की तरह अदृश्य हल्के से धकियाता है हर दरवाजे, हर खिड़की को मंगल आघात पृथ्वी का। इस समय यकायक बहुत सारी जगह है खुली और खाली, पर जगह नहीं है संग साथ की, मेल जोल की, बहस और शोर की, या पर फिर भी जगह है शब्द की, कविता की, मंगल वाचन की। हम उन्हीं शब्दों में कविता के सूने गलियारे से पुकार रहे हैं, गा रहे हैं, सिसक रहे हैं, पृथ्वी का मंगल हो, पृथ्वी पर मंगल हो। पृथ्वी ही दे सकती है हमें मंगल और अभय, सारे प्राचीन आलोकों को संपुंजित कर नई वत्सल उज्ज्वलता। हम पृथ्वी के आगे प्रणत हैं। और ये तीसरी अंतिम कविता, पृथ्वी का रोज नामचा। आजकल पृथ्वी का रोज नामचा कौन लिखता होगा? कोई सूख गई नदी की रेत, किसी पर्वत पर नुचे हुए केशों की तरह बचे वृक्ष, कोई जंगल में फंस गई मछली की आखिरी थरथराहट, निर्जन सड़कें, बंद घर, किलकारी मांगने से चहकती बच्चियां, हर दिन फाका करने को विवश विधवाएं। पृथ्वी का रोज नामचा आजकल कौन लिखता होगा? क्या है पृथ्वी की भाषा, उसकी वर्णमाला? अन्याय, अत्याचार, हिंसा, बलात्कार के बीच कैसे बचती है उसकी कोई इबारत सही सलामत?
कहाँ रखती है पृथ्वी अपनी स्वस्थ कामनाएं, कहाँ छुपाती है अपने विलाप, कहाँ छोड़ देती है अपनी हंसी, कहाँ आकाश गंगाओं के तुमुल में खोजती है अपना मंगल, कहाँ सिमटा हुआ है उसका प्रेम, कहाँ दुबकी हुई है उसकी प्रार्थनाएं, कहाँ उसका क्षत विक्षत मंगल, कहाँ।